वोक्सवैगन की वेंटो कार है, इसमें दिक्कत आ रही थी, गाड़ी जर्क हो रहा था और रास्ते में ही प्रॉब्लम दे रहा था कस्टमर को और गाड़ी बंद गिर रहा था। जब गाड़ी मेरे पास आया मैंने चेक किया, चेक करने के बाद देखा डिस्प्ले पे चेक इंजन का लाइट आ रहा था। तो चलो गाइस हम इसको स्कैनिंग करके देखते हैं क्या दिक्कत आ रहा है। हमने कार का स्कैनिंग किया है। स्कैनिंग में जो प्रॉब्लम आया, सिलेंडर 1 मिसफायर, सिलेंडर 3, सिलेंडर 4, सिलेंडर 2 एंड फ्रीडम मल्टी सिलेंडर मिसफायर का भी कोड आ रहा था। तो चलो गाइस हम देखते हैं इसका स्पार्क प्लग का प्रॉब्लम है या कॉर्ड केबल का प्रॉब्लम है। हमने चेक किया तो हमें स्पार्क प्लग का प्रॉब्लम दिखा रहा था। चलो हमें चेंज करके देखते हैं क्या होता है। चेंज करके ट्रायल मार कर देखते हैं क्या प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं। हमने कार को 15 किलोमीटर तक रनिंग किया तो हमें कोई दिक्कत नहीं आया। इसके स्पार्क प्लग में इशू था, इसलिए गाड़ी जर्क मार रही थी और प्रॉब्लम दे रही थी कस्टमर को।